नमस्ते जी बोलिए। हाँ, हम रामदेव जी से बात करना चाहते हैं। मैं बोल रहा हूँ, स्वामी रामदेव बोल रहा हूँ। मैं बोल रहा हूँ, स्वामी रामदेव बोल रहा हूँ, बोलिए। हाँ जी तो हमारे कुछ समस्या है शरीर में। जी बोलिए। हाँ, हमारे जो है वो सीने पर बलगम और बहुत वो चपचपी लाल निकलती है और सर में भी दर्द रहता है, पेट के नीचे के पेड़ों पर भी दर्द रहता है। पेड़ों में भी दर्द रहता है, सर में भी, और कफ भी, बलगम भी है। उम्र कितनी हो गई आपकी? 65 साल। ठीक है, प्राणायाम करते हैं? हाँ, थोड़ा बहुत कर पाते हैं। तो थोड़ा और बढ़ा दीजिए प्राणायाम को। 65 साल। हाँ, अच्छी बात है। थोड़ा प्राणायाम को एक तो बढ़ा दीजिए। थोड़ा बहुत करते हैं, शीर्षासन वगैरह भी कर लेते हैं। और इस आप शीर्षासन तो अभी इस उम्र में बहुत ज्यादा अच्छा नहीं होगा। थोड़ा हाँ, तो आप ऐसा कीजिए कि एक तो प्राणायाम की मात्रा थोड़ी बढ़ाइए, भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम कीजिए। और कफ के लिए मैंने जैसे बताया, श्वासारी, गिलोय का सेवन कीजिए। थोड़ा इस उम्र में आप च्यवनप्राश भी ले सकते हैं। सिर में थोड़ा दर्द होता है, कई बार दिमाग की नसें कमज़ोर पड़ जाती हैं, तो इसके लिए आप मेधावटी लीजिए, एक ही गोली सुबह शाम। अथवा नींद भी नहीं आती हो या कम आती हो तो रात को ही 2 गोली ले लीजिए आप खाने के बाद। और जहाँ तक पेड़ों में दर्द होता है तो ये थोड़ा आंतें कमज़ोर हो जाती हैं, तो इसके लिए मैंने सर्वकल्प क्वाथ भी बताया था, लीवामृत भी कहा था। कुमारिया सब आप प्रयोग कर सकते हैं। आंतों में सूजन हो तो पुनर्नवारिष्ट भी ले सकते हैं। इसमें से आप यदि सूजन है तो पुनर्नवारिष्ट, और दर्द होता है तो सूजन तो थोड़ी रहती ही रहती है, तो पुनर्नवारिष्ट ज़्यादा अच्छा है। और भूख भी कम लगती है तो पुनर्नवारिष्ट और कुमारिया सब दोनों मिला करके ले लीजिए। लगातार पेट में सूजन बनी हुई है तो आरोग्यवर्धिनी वटी और पुनर्नवादी मंडूर, ये 1-1 या 2-2 गोली सुबह शाम ले लीजिए। पेट का दर्द, पेडू का दर्द पूरा खत्म हो जाता है। तो तीनों का उपाय मैंने आपको बताया।